সুস্বাগতম। শ্রী বিমল এডুকেশন চ্যানেলে সকলকে স্বাগত জানিয়ে আজকের ভিডিওটি পুরো দেখবার জন্যে অনুরোধ করছি। আজ 7ই ফেব্রুয়ারি, জায়গায় ননী ভট্টাচার্য স্মারক মহাবিদ্যালয়ে NSS ইউনিটের ব্যবস্থাপনায় ডিস্ট্রিক্ট হেলথ অ্যান্ড ফ্যামিলি ওয়েলফেয়ার আলিপুরদুয়ার এর তত্ত্বাবধানে অনুষ্ঠিত হল টোবাকো কন্ট্রোল প্রোগ্রাম এবং ধূমপান সংক্রান্ত ক্ষয়ক্ষতিকারক দিক নিয়ে এক আলোচনা এবং প্রদর্শন। সেই সঙ্গে কোলাবোরেশনে রয়েছে আমাদের ননী ভট্টাচার্য স্মারক মহাবিদ্যালয়ের NSS ইউনিট। তো অনুষ্ঠানের সূচনার প্রারম্ভে আমরা মঞ্চে ডেকে নেব আমাদের মাননীয় অধ্যক্ষ মহাশয় মনে করছি ডক্টর বিনয় কুমার দাস, ডিপার্টমেন্ট অফ হিন্দি। প্লিজ স্যার। এবং সেই সঙ্গে আমাদের আজকের অনুষ্ঠানে NSS ইউনিটের প্রোগ্রাম অফিসার রয়েছেন ডক্টর সরোজ কুমারী শর্মা ম্যাডাম মহাশয়কে মঞ্চে আসার জন্য অনুরোধ করছি। সেই সঙ্গে আমাদের ছাত্রছাত্রী এবং সম্মানীয় অতিথি এবং আমাদের শিক্ষক সহকর্মী সবার সঙ্গে পরিচয় করার জন্যই আমি এবারে নাম ধরে সকলের সামনে উপস্থাপন করে দিতে চাইছি। আমাদের সঙ্গে উপস্থিত রয়েছেন আলিপুরদুয়ার চিফ মেডিকেল অফিস থেকে যারা এসেছেন তাদের মধ্যে প্রথমেই রয়েছেন দীপশিখা দাসগুপ্তা, ডিস্ট্রিক্ট কনসালট্যান্ট। নমস্কার। সেই সঙ্গে রয়েছেন অপূর্বা ভট্টাচার্য, সাইকোলজিস্ট। এবং আমাদের উপস্থিত রয়েছেন সঞ্জীব কুমার সরকার, বিশিষ্ট সমাজসেবী। তো মূলত এই কজনকে নিয়েই আমাদের আজকে অনুষ্ঠান আমরা পরিচালনা করব। তো অনুষ্ঠানের একদম দোরগোড়ায় আমরা এই অনুষ্ঠানের ভূমিকা এবং গুরুত্ব সম্বন্ধে দুই একটি সংক্ষিপ্ত কথা রাখার জন্য NSS ইউনিটের যিনি প্রোগ্রাম অফিসার ডাক্তার সরোজ কুমারী শর্মা মহাশয়কে অনুরোধ করব, তিনি অনুষ্ঠানের শুরুতে দুই একটি কথা বলে শুরু করবেন এবং তারপরে আমরা একে একে আমাদের মাননীয় অতিথি এবং যিনি অনুষ্ঠানে যারা কর্মকর্তা রয়েছেন তারা তাদের বক্তব্য রাখবেন। একটু সংশোধন করে দিয়েছি, আমি চাইছিলাম স্বাগত ভাষণের জন্য অনুষ্ঠানের শুভ লগ্নে স্বাগত ভাষণের জন্য মাননীয় ডাক্তার সরোজ কুমারী শর্মা আমাদের অধ্যক্ষ মহাশয়কে অভিনন্দন জানিয়ে বরণ করে দেবেন, কিন্তু উনি বললেন আমি ডেকে দিতে। তো আমি আমাদের প্রিন্সিপাল স্যার অধ্যক্ষ মহাশয় ডাক্তার অভিজিৎ কুমার দে মহাশয়কে আজকের স্বাগত ভাষণ দেওয়ার জন্য অনুরোধ করছি। Sensitization program. Now, today we organize it with the COH office, Alipurduwar, and our NSS unit, our college. Tobacco, what a harm, I will not tell you details that will be discussed later by our experts. I just want to welcome the dignitaries present in the dais. And the attendants present in front of me, my beloved students, my colleagues, and especially Bimalda, our ever presenter in the local media,
So, especially I want to welcome our guest, Mrs. Deepshika Dasgupta, District Consultant, Mrs. Apurva Bhattacharya, Psychologist, and Mr. Sanjeev Kumar Sarkar, Social Worker. So, I want to discuss this that what the tobacco so to just thanks. एक
स्टार्टेड अप्रॉक्स 40-45 एज में आके अचानक से सिगरेट पीना स्टार्ट नहीं करते, इसी एज में जो 20-22 यही एज है उसी एज से टोबैको का यूज स्टार्ट होता है, वो चलता है लाइफ लॉन्ग। आप लोग अगर इस एज में स्टार्ट करेंगे तो वो मतलब लाइफ लॉन्ग आप लोग उससे कंपनी का कस्टमर रहेंगे, इसीलिए फोकस ग्रुप है कंपनी का आप लोग, और गवर्नमेंट ने जो प्रोजेक्ट जो किया है उसी एडोलेसेंट पीरियड को ही हम लोग फोकस करते हैं, उन्हीं को सेंसिटाइज करते हैं। तो एक है सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम, और उसके अलावा एक है आगे तो नहीं एक है टोबैको कंट्रोल लॉ। उस लॉ में हम लोग फाइन करते हैं जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, हेल्थ डिपार्टमेंट, पुलिस डिपार्टमेंट, इसका जॉइंट वेंचर है, सब कोई मिलके एक फाइन करते हैं। ऑलरेडी हम लोगों ने जॉयल कॉलेज के सामने जो दुकान था वहाँ पे हमने 2-3 बार फाइन किया, लेकिन ये तो कंटिन्यूस प्रोसेस है। फाइन करने से भी वो लोग थोड़ा दिन बंद करते हैं, उसके बाद फिर से सेल करना स्टार्ट करते हैं। तो ये कॉलेज का जो आप लोग प्रोफेसर है यहाँ पे, आप लोग बहुत बार बार उसी दुकान में आप लोगों के सामने ही है, थोड़ा मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग भी जाके थोड़ा कभी कभी जब जाते हैं आप लोगों के एक बार बोल सकते हैं कि आप इस एकदम कॉलेज के सामने जो रूल जो है गाइडलाइन जो है मैं आपको बताऊँगी, आप लोग अगर बोलेंगे तो एक कंटिन्यूस मॉनिटरिंग रहेगा, क्योंकि हम लोग एक दिन आएंगे एक दिन आके बोलेंगे ऐसा नहीं है, आप लोग अगर बोलेंगे उससे थोड़ा बेटर रहेगा, इफेक्ट थोड़ा अच्छा रहेगा। तो यही दो ऑब्जेक्टिव है इस प्रोग्राम का, मेनली ऑब्जेक्टिव सेंसिटाइजेशन अवेयरनेस एंड वन इज टोबैको कंट्रोल लॉस, टोबैको कंट्रोल लॉस। नेक्स्ट, इट्स अ ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन, हम लोग को सबको पता है टोबैको में क्या क्या आता है, फिर भी स्टूडेंट्स के लिए ये टोबैको में हम लोग क्या क्या देखते हैं। इट्स मोस्टली हम लोग को यहाँ पे मिलता है जो सिगरेट, बीड़ी एंड जो है सब लोग सबसे ज़्यादा यूजेस जो है अभी इस एज में स्टूडेंट्स में उससे गुटखा का यूजेस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इस एडोलेसेंट ग्रुप में हम लोग जो सर्वे करते हैं उसमें देखते हैं कि गुटखा का यूजेस जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है इसी एज में, क्योंकि सिगरेट लेने से सिगरेट कॉस्टली है, पॉसिबल नहीं होता है सिगरेट खरीदना, सिगरेट पीने से तो स्मोकिंग का जो स्मोक भी आता है कॉलेज में आने से टीचर को समझ में आ जाएगा, लेकिन घर में जाने से पेरेंट्स को समझ में आ जाएगा, इसलिए इस एज में क्या करते हैं वो लोग अभी गुटखा का यूज बहुत कर दिया है, गुटखा यूज करते हैं, लेकिन गुटखा और भी ज़्यादा हार्मफुल है फॉर हेल्थ। तो जो मेनली मोस्टली मिलता है सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, नेक्स्ट गुटखा, कुछ पिक्चर्स के माध्यम से आप लोगों को समझाने के लिए दिया हुआ है। नेक्स्ट, टोबैको इज अ एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट, हम लोग को सबको पता है, हम लोग के पास भी कुछ भी बहुत सारा टोबैको का फार्मिंग होता है, और टोबैको में क्या रहता है जैसे अल्कोहल में अल्कोहल होता है, एडिक्शन एडिक्टेड हो जाते हैं हम लोग, कोई भी अगर टोबैको अल्कोहल लेंगे तो कंटिन्यूस अल्कोहल लेने से वो लोग एडिक्टेड हो जाएंगे, वैसा ही है टोबैको में रहता है निकोटीन। निकोटीन क्या करता है, निकोटीन हम लोग को कोई बार बार हम लोग निकोटीन कंज्यूम करेंगे तो वो भी हम लोग एडिक्टेड हो जाएंगे टुवर्ड्स टोबैको, क्योंकि निकोटीन हम लोग जब कंज्यूम करते हैं हम लोग के ब्रेन में एक डोपामिन हार्मोन होता है, वो डोपामिन हार्मोन का काम जो है इनएक्टिव कर देता है, इसीलिए हम लोग को जो लोग मोस्टली सिगरेट स्मोकिंग करते हैं उन लोगों को लगता है कि मुझे थोड़ा मैं अपना स्ट्रेस रिलीव कर पा रही हूँ सिगरेट लेने से, एक्चुअली नहीं है। क्या होता है एक बार सिगरेट लेके स्मोकिंग करेंगे नेक्स्ट टाइम स्मोकिंग करेंगे जो कभी हम लोगों का थोड़ा रिलीज होगा, हम लोगों का मेंटल जो स्टेट है वो लगेगा कि हम लोग थोड़ा स्ट्रेस रिलीव हो रहा है, एक्चुअली नहीं होता है, वो एक साइकोलॉजिकल डिपेंडेंसी हो जाता है, क्योंकि आप लोग एक बार छोटे से तो बचपन से हम लोग कोई भी सिगरेट या कोई खाने का भी नहीं लेते, एक सर्टेन एज के बाद से हम लोग स्टार्ट करते हैं, वो इसीलिए क्या होता है सर्टेन एज के बाद से बार बार जब कंज्यूम करना स्टार्ट करते हैं एक मेंटल डिपेंडेंसी हो जाता है उसके ऊपर, निकोटीन हो या फिर आप सिगरेट यूज करें, गुटखा यूज करें, जो घर में लेडीज जो है ज्यादा यूज करते हैं उन लोगों के सभी एक ही है पार्टनर सब ज्यादा यूज करते हैं, साइकोलॉजिकल डिपेंडेंसी के लिए बार बार हम लोग वही कंज्यूम करते हैं, और बार बार कंज्यूम करने से निकोटीन हम लोग के शरीर में ज्यादा जाएगा और एडिक्टेड हो जाएंगे हम लोग टुवर्ड्स टोबैको। नेक्स्ट, और भी कुछ हम लोग टोबैको प्रोडक्ट हम लोग यहाँ पे मिलता है जैसे नशी होता है, नशी हम लोग नशी कंज्यूम करते हैं, या फिर स्पेशली रूरल एरियाज में, जीवा एरियाज में
एक पाउडर जैसा होता है जिसको हम लोग गुड़ाखू या गुड़ी बोलते हैं, वो भी हम लोग उसमें सुबह जाके जैसे टूथब्रश की ब्रेस से हम लोग ब्रश करते हैं वैसे ही गुड़ाखू या गुड़ी से ब्रश भी किए हैं। वो भी है टोबाको प्रोडक्ट जिसमें टोबाको रहता है और वो डायरेक्टली हम लोगों का थोड़ा कैंसर का एक रिजल्ट मतलब कॉज है वो गुड़ी और गुड़ाखू जो है। नेक्स्ट हुक्का, इट्स अ वेरी कॉमन थिंग। अभी एक नया ट्रेंड आया है हुक्का बार, ज्यादा नहीं है हुक्का बार, गाना भी हुआ है हुक्का बार। क्यों हुआ है? क्योंकि ये जो कंपनी जो लोग सेल करते हैं ना उन लोगों का मतलब टेंडेंसी है मोर एंटरटेन करके, जनरल जो पीपल है हम लोगों के पास मोर एंटरटेन करके लाने के लिए। हम लोगों का क्या हुआ है एक जगह पर जाके हम लोगों को सब मिलना चाहिए। हम लोग शॉपिंग मॉल में क्यों जाते हैं कि एक साथ जाके ग्रोसरी शॉप में जाके मुझे एक चीज लेना होगा फिर दूसरा कुछ सामान लेना है तो मुझे दूसरा दुकान जाना पड़ेगा, लेकिन हम लोग शॉपिंग मॉल में जाना क्यों प्रेफर करते हैं, मुझे एक साथ विद इन बार रूफ मुझे सब कुछ एक साथ मिलेगा। ठीक वैसा ही है हुक्का बार का कॉन्सेप्ट भी वैसा ही है, मुझे अल्कोहल भी मिलेगा बहुत सारा फ्लेवर का हुक्का मिलेगा बहुत सारा फ्लेवर होता है ना उसमें, तो हम कुछ नया कुछ ट्राई कर सकते हैं। और ये जो है इस एज में एडोलेसेंट पीरियड में ये होता है नया कुछ ट्राई करने का जो टेंडेंसी है ये बहुत रहता है, कोई भी चीज़ नया कुछ ट्राई करने का टेंडेंसी रहता है। इसीलिए हुक्का बार का कॉन्सेप्ट यही है मोर एंटरटेन करके हम लोग के पास लाना ताकि हम लोग मोर उसके तरफ कंज्यूम करें और हम लोगों का मतलब कस्टमर बन जाए। और ई सिगरेट अभी वेस्टेबल में तो नहीं है, ई सिगरेट सब पेनड्राइव है डिवाइस जिसमें हम लोग निकोटीन रिफिल कर सकते हैं, फिर खत्म होने हो जाने से फिर रिफिल करना पड़ता है, अभी वेस्टेबल में उसका तो नहीं है अभी ई सिगरेट। नेक्स्ट व्हाट इज सिलेक्शन ऑफ टोबैको, कैसे हम मतलब टोबैको हम लोग क्यों एडिक्टेड हो जाते हैं टुवर्ड्स टोबैको। फर्स्ट मैंने आपने बोला है टोबैको क्रिएट्स अ इमीडिएट सेंस ऑफ रिलैक्सेशन, जो टोबैको यूज करते हैं उनको लगता है कि मैं स्ट्रेस रिलीफ हो गया है मेरा, बार बार मैं टोबैको यूज करती हूँ या स्मोक करती हूँ दैट मीन्स आई एम मेरा जो हम लोग का बहुत सारा काम का प्रेशर रहता है, अभी आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं पढ़ने का प्रेशर होगा, फैमिली प्रॉब्लम्स हो सकता है, एंग्जाइटी है, स्ट्रेस है, तो बार बार जो स्मोकिंग करते हैं स्पेशली ये स्मोकर के लिए है, जो बार बार स्मोकिंग करते हैं उन लोगों का होता है कि मुझे लगता है कि मेरा डोपामिन बार बार रिलीज हो रहा है, इसलिए लगता है डोपामिन रिलीज होने से ही लगता है कि मेरा स्ट्रेस रिलीफ हो गया है, मैं थोड़ा एंग्जाइटी से थोड़ा देर के लिए मैं शांत हो गई, लेकिन एक्चुअली नहीं है एंग्जाइटी या स्ट्रेस तो स्ट्रेस की जगह पे ही है, लेकिन ये मेंटल डिपेंडेंसी जो है मेंटल डिपेंडेंसी के लिए लगता है कि मुझे मेरा मतलब मैं थोड़ा हल्का हो गई, ये जो फीलिंग है ये काम है टोबैको का, स्मोकिंग के लिए ज़्यादा है। फिर मैंने ऑलरेडी ये बताया कि निकोटीन एनकरेजेस द ब्रेन टू स्विच ऑफ इट्स ओन मेकैनिज्म फॉर मेकिंग डोपामिन, सो दैट द लॉन्ग टर्म पीपल स्टार्ट टू स्मोक मोर, ज़्यादा करके यूज करने के लिए ज़्यादा करके इच्छा होता है कि हमें ज़्यादा करके स्मोक करें, ठीक है स्मोक करने का इच्छा जो है ज़्यादा बढ़ जाता है बार बार करने से। नेक्स्ट स्मोकिंग कहाँ से हम लोगों का ये हैबिट होता है स्पेशली एडोलेसेंट के लिए तो है, आप लोग तो एकदम बचपन से स्मोकिंग नहीं करते हैं, घर में देखते हैं फर्स्ट जो है अमंग फ्रेंड्स एक सर्वे हुआ है जिसे सर्वे में 61.69% फ्रेंड्स से होता है, फ्रेंड सर्किल में जाता है, इस एज में क्या होता है थोड़ा फ्रेंड सर्किल में जाने से कोई दो तीन फ्रेंड्स मांगे कि सिगरेट लेते हैं, आपको जाकर बोले तुम सिगरेट नहीं पीते तुम तो थोड़ा जल्दी छोड़ते ही हो, अभी तुम सिगरेट नहीं यूज पीना स्टार्ट नहीं किए, ये जो इमेज जो है ना मुझे बड़ा ये इमेज जो है एक इंप्रेशन जो है इंप्रेशन क्रिएट करने का इस एज में एक टेंडेंसी रहता है, वही हम लोग उस फ्रेंड से तो लेते हैं, फिर हम फैमिली से हम लोग छोटे से देखते हैं कि माँ माँ के साथ चलता लेते हैं या पापा सिगरेट लेते हैं बीड़ी लेते हैं, थोड़ा उससे हम लोग सीखते हैं, हम लोग बार बार सीखते हैं पापा को बोल सकेंगे आप पापा आप ही तो लेते हैं तो मैं क्यों नहीं लूँ, पापा भी कुछ नहीं बोल पाएंगे ना, तो वही जो है फ्रेंड से फिर हम भाई बहन सिबलिंग से फिर फैमिली प्रॉब्लम से हो सकता है, हम लोग फैमिली प्रॉब्लम से हम लोगों को बहुत सारा मतलब प्रेशर रहता होगा, फिर हम लोग सोचते हैं कि थोड़ा मैं दूसरा ट्राई करूँ थोड़ा वो ट्राई करूँ थोड़ा स्मोकिंग ट्राई करूँ लेकिन से शायद मैं थोड़ा स्ट्रेस रिलीफ होगा, ऐसा नहीं है। फिर नेक्स्ट और एक है इनएडिक्वेट नॉलेज ऑफ टोबैको,
अभी हम लोग सेंसिटाइज कर रहे हैं आप लोगों को, हम लोग के टाइम में ऐसा सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम नहीं था। अभी कोई भी सिगरेट लेने के लिए चाहेंगे या गुटखा लेने के लिए चाहेंगे, सब पैकेट में कैंसर का पिक्चर दिया हुआ रहता है। क्यों दिया हुआ रहता है? पिक्टोरियल वार्निंग अभी मैंडेटरी है। जो लोग इलिटरेट है उन लोगों को तो समझ में नहीं आता है, मतलब अगर रिटेन में कोई कॉशन दिया रहेगा, इसीलिए पिक्चर और पिक्टोरियल वार्निंग भी लिखा रहेगा कि आप लोग मतलब ये टोबैको हार्मफुल है, टोबैको स्मोकिंग की स्मोकिंग कॉजेस कैंसर है, सब लिखा रहेगा। हाँ, तो वही इनएडिक्वेट नॉलेज जो है, अभी नॉलेज की बात करें, हम लोग हेल्थ डिपार्टमेंट से बहुत सारे इनिशिएटिव देते हैं, अभी कॉलेज में बहुत सारा प्रोग्राम होता है, ऐड देखते हैं, कोई भी सिनेमा हॉल में सिनेमा देखने के लिए जाएंगे वहाँ पर भी टोबैको का हार्मफुल इफेक्ट लेके वीडियो आएगा। तो अभी नॉलेज भी बढ़ रहा है, मतलब सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, इसके माध्यम से भी हम लोग टोबैको मतलब कम कर सकते हैं उसका। नेक्स्ट, अभी टोबैको रिलेटेड डिजीज, वी ऑल नो दैट टोबैको से लेने से कैंसर होता है। कैंसर छोड़ के और क्या होता है? कोई भी स्टूडेंट्स बताइए, अपार्ट फ्रॉम कैंसर क्या होता है? बोलिए। बहुत सारा डिजीज हम लोग अपने रेगुलर लाइफ में सर्कल में है, बहुत सारा डिजीज होता है। कैंसर बहुत कॉमन चीज है, हम लोग को पता है इसीलिए, क्योंकि कैंसर से हम लोग को अवेयरनेस दिया जाता है। लेकिन अपार्ट फ्रॉम कैंसर, कैंसर छोड़ के जो डिजीज होता है, फर्स्ट है उसमें सीवीडी। सीवीडी मतलब कार्डियोवास्कुलर डिजीज, इज अ हार्ट डिजीज, जिसमें हम लोग का वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल सब जो डिजीज दिया हुआ है सब में वेस्ट बंगाल का नाम है। वेस्ट बंगाल का आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल अबाउट 60% ऑफ पॉपुलेशन इन इंडिया सीवीडी होता है, मतलब हार्ट डिजीज से सफर करता है फॉर टेकिंग ओनली टोबैको। ऐसा नहीं है कि जो लोग टोबैको यूज नहीं करेंगे उन लोगों का ये सब डिजीज नहीं होगा, ऐसा नहीं है। लेकिन जो टोबैको यूज करते हैं उन लोगों का ये सब डिजीज होने का चांसेस, रिस्क फैक्टर बढ़ जाता है, ज्यादा हो जाता है। तो हाईएस्ट सीवीडी कार्डियोवास्कुलर डिजीज, शेड कैंसर, मैंने ऑलरेडी बताया है कैंसर। एंड नेक्स्ट है रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, जो हम लोग मेडिकल टर्म में बोलते हैं सीओपीडी। डॉक्टर जब प्रेस्क्रिप्शन में लिखेंगे तो सीओपीडी लिखेंगे, मतलब क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज, जो सांस लेने का प्रॉब्लम, लंग्स का प्रॉब्लम, सांस फूल जाएगा। आप लोग अगर देखेंगे घर में कोई स्मोकर है, बहुत दिनों से वो लोग स्मोकिंग करते हैं, कोई एजेड पर्सन है, तो वो लोग ऑल टाइम में खुस करके खांसते रहते हैं, जिसको हम लोग स्मोकिंग कफ बोलते हैं। ये नॉर्मल कफ एंड कोल्ड का खांसी नहीं है, जो स्मोकिंग कफ क्यों है, क्योंकि उन लोगों का लंग्स बहुत ही मतलब खराब हो गया है, ऐसा कंडीशन खराब है, इसीलिए वो लोग ठीक से सांस नहीं ले पाते हैं, एस्थमेटिक हो जाते हैं। तो ये सब प्रॉब्लम रेस्पिरेटरी जो प्रॉब्लम है, रेस्पिरेटरी डिस्टेंस जो है, ये स्मोकिंग करने के लिए ज़्यादा हो जाता है। नेक्स्ट, ऐसे जो लोग स्पॉट जो लोग स्पेशली गुटखा लेते हैं उसमें तो ऐसा रहेगा, हम लोग को समझ में आ जाता है, हर वक्त चीविंग करते रहते हैं। स्मोक मतलब टोबैको जो है दो टाइप का होता है, स्मोक टोबैको और एक है स्मोकलेस टोबैको। स्मोकलेस टोबैको का इफेक्ट है ऐसा इफेक्ट, उसके साथ मतलब स्मेल आएगा, बैड स्मेल आएगा। हम लोग फ्रेंड सर्कल में या जॉब करते हैं बात करेंगे, बात करने से समझ में आएगा गुटखा का स्मेल आता है, अच्छा नहीं लगता है हम लोग को, सो बैड थिंग, बैड इमेज क्रिएट करता है। अभी आप लोग कॉलेज में पढ़ते हैं उसके बाद फिर हायर स्टडीज के लिए जाएंगे, तो जाके वह जब गुटखा चीविंग करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना, अपना इमेज खराब हो। वही फिर नेक्स्ट, हार्ट अटैक का कुछ पिक्चर्स में दिया हुआ है, रिस्क फैक्टर स्ट्रोक और हार्ट अटैक का पॉसिबिलिटी ज़्यादा होता है, रिस्क फैक्टर भी बढ़ जाता है। मैंने ऑलरेडी बताया है कुछ पिक्चरियल माध्यम से थोड़ा समझाने के लिए दिया हुआ है। नेक्स्ट, फिर ब्लड क्लॉट, फिर ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं होना ब्रेन में, एक डिजीज है एथेरोस्क्लेरोसिस हम लोग बोलते हैं, उसमें ब्लड का डिफॉर्मेशन होता है, ठीक से जनरेशन नहीं होता है, ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है, ब्लड सप्लाई ठीक से नहीं होता है ब्रेन में, फिर ब्लड क्लॉट हो जाता है। ये सब होगा जो आपको मतलब स्मोकिंग जो टोबैको ज़्यादा यूज करेंगे उसके लिए। नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट है, ये है बहुत कॉमन डिजीज, सब वेरी कॉमन थिंग, सबके घर में है डायबिटीज, जो हम लोग कॉमन टर्म में शुगर बोलते हैं। डायबिटीज
जो लोग बहुत दिनों से स्मोकिंग करते हैं या फिर टोबैको लेते हैं, उन लोगों में डायबिटीज होने का चांसेस ज्यादा है। मैंने पहले ही बताया, जो लोग स्मोकिंग नहीं करते या फिर टोबैको कंज्यूम नहीं करते, उन लोगों का ये सब डिजीज नहीं होगा, ऐसा नहीं है। लेकिन ये सब स्मोकिंग या टोबैको कंज्यूम करने से ये सब डिजीज होने का चांसेस जो है वो ज्यादा है, एक्सपेक्टेड ज्यादा है। डायबिटीज एंड हाइपरटेंशन, प्रेशर, शुगर एंड प्रेशर सब घर में कॉमन है। मेरे घर में आपके घर में सब के घर में शुगर एंड प्रेशर, जो हम लोग क्लिनिकल टर्म में हाइपरटेंशन बोलते हैं, तो वो ये ज्यादा होता है। और टेकिंग टोबैको गैंगली ये ज्यादा होता है, जो लोग कोई नहीं लेते हैं, क्योंकि अभी हम लोग को लेना पड़ता है हाथ में लेके और फिंगर से रब करना पड़ता है। हाँ, तो ये कहीं का जो डस्ट जो है, डस्ट जो है वो फिंगर में हम लोगों के हाथ से जाएगा और उसके बाद हम लोगों के उंगली में ऐसा येलोइश और मोटा मोटा मतलब फिंगर फिर ऐसा हो जाने से हम लोग इसको गैंग्रीन बोलते हैं। गैंग्रीन मतलब जो पोर्शन में ऐसा होगा खड़ा हो जाने से वो उसमें वो जगह उसको फिर काट के फेंक देना होता है। मतलब हम लोग बिंगल में जिसको बोलता है पूछे जावा, वो ऐसा होता है पूछे जाए जाएगा, फिर लोग उसको काट के फेंक देना पड़ता है गैंग्रीन हो जाने से। ठीक है, ये बहुत ही से हाउ टाइप का होते होते ऐसा होगा। ये जो है लेडीज के लिए बहुत कॉमन है, सबके घर में होता है। हम लोग क्या देखते हैं, डिजीज के नाम से हम लोग को समझ में नहीं आता है, लेकिन क्या होता है, जो अबाव 40 वुमेन जो है नीचे बैठ नहीं सकते, बैठने से उठने से प्रॉब्लम होता है, हम लोग उसको ऑस्टियोपोरोसिस मतलब बोन डेंसिटी कम हो जाता है, ऑस्टियोपोरोसिस ऑस्टियोआर्थराइटिस नाम से जानते हैं उसको। मैक्सिमम घर में है जो एजेंट जो पर्सन है, हम लोग नीचे बैठ नहीं पाते हैं, बैठ के अगर बैठ जाए तो ऊपर ठीक से उठ नहीं पाते, कोई सपोर्ट से हम लोगों को मिलना पड़ता है। तो क्योंकि क्यों होता है, ये बोन डेंसिटी जो है हम लोग का कम हो गया है। एक बोन मैट्रिक्स दिया हुआ है पिक्चर मतलब समझाने के लिए, जो नॉर्मल बोन मैट्रिक्स होगा उसमें गैप नहीं रहेगा, लेकिन ऑस्टियोपोरोसिस या ऑस्टियोआर्थराइटिस होने से बोन मैट्रिक्स ऐसा गैप हो जाएगा। ठीक है, तो जो लोग टोबैको कंज्यूम करते हैं उन लोगों का ये ऑस्टियोपोरोसिस होने का चांसेस ज्यादा है। फिर लंग्स का पिक्चर जो है, इट्स अ पिक्चर टू अप टू लंग्स। जो लोग का हेल्दी लंग्स होगा उन लोगों का लंग्स ऐसा क्लियर रहेगा, और जो लोग टोबैको कंज्यूम करते हैं या स्मोकिंग करते हैं उन लोगों का ऐसा डार्क फीलिंग निकोटिन फीलिंग लंग्स रहेगा। ठीक है, फिर थ्रोट कैंसर, ये सब पिक्चर तो हम लोग देखते ही है। सिगरेट अगर लेने के लिए जाएंगे सिगरेट के पैकेट में ये सब पिक्चर कॉमन है, फिर भी हम लोग लेते हैं, ये पिक्चर देखने के बाद भी हम लोग खरीदते हैं। पिक्चर तो सिर्फ दिया रहता है, पहले से दिया रहता था ओनली लिखा रहता था स्मोकिंग कॉजेस कैंसर, लेकिन अभी ये पिक्चर तो दिया रहता है मोस्ट ऑफ 90% ऑफ द रैपर्ड, उसमें पिक्टोरियल वार्निंग दिया रहता है, उसके साथ लिखा रहता है डिटेली लिखा रहता है स्मोकिंग किल्स। अभी स्मोकिंग कॉजेस कैंसर नहीं लिखा रहता है, अभी लिखा रहता है स्मोकिंग किल्स, क्योंकि स्मोकिंग से यही सब डिजीज होते होते वो आदमी मर ही जाए, इसीलिए स्मोकिंग किल्स ही रहता है। थ्रोट कैंसर अभी किसी को अवॉइड करना है, अभी हम लोग का स्मार्टफोन का जमाना है, स्मार्टफोन के जमाने में हम लोग कोई भी किसी को अवॉइड करना है कि गूगल में जाने से ऐसा बहुत सारा पिक्चर मिल जाएगा। किसी को अगर मानिए कि आप सोच रहे हैं कि मुझे अवॉइड करना है, घर में जाके बताना है, तो घर में जाके बताने से आपको गूगल में जाने से ऐसा बहुत सारा पिक्चर मिल जाएगा, उनको अवॉइड कर सकते हैं। थोड़ा कैंसर का पिक्चर दिया हुआ है, जो लोग गुटखा लेते हैं उनको ये होने का चांसेस ज्यादा है, क्योंकि गुटखा का जो गुटखा जो चीज करते हैं ना उसका जो डायरेक्टली हम लोग मतलब माउथ में पहले सर्कुलेट होता है, माउथ में बहुत सारा अल्सर टाइप का होते होते हैं, फिर वो हम लोग के मतलब शरीर को इफेक्ट करता है। नेक्स्ट, ये जो लोग कंज्यूम नहीं करते, माने आप लोग सोचते मैं तो नहीं करती हूँ टोबैको कंज्यूम, मुझे सुनने का क्या जरूरत है, टोबैको आप लोग कंज्यूम नहीं करते, मैं सोच रही कि आप स्मोकिंग भी नहीं करते, जो लोग यहाँ पे भी लगने की मतलब प्रेजेंट है तो वो लोग स्मोकिंग नहीं करते, लेकिन स्मोकिंग आप तो नहीं करते हैं, लेकिन आपके पास में कोई स्मोकिंग कर रहा हो तो वो आप लोग को बंद करना होगा। अगर आप लोग स्मोकिंग करते भी हैं आप स्मरण कीजिए, बंद करने का प्रोसेस है, बोले कि हम लोग बंद करने का जो धीरे धीरे प्रोसेस है, एक साथ बंद करने से विड्रॉल सिंड्रोम होगा, जैसे कि वो लोग अल्कोहल लेते हैं अचानक से बंद कर देंगे तो उसका विड्रॉल का प्रॉब्लम होगा, मतलब छोड़ने के लिए जो प्रॉब्लम है विड्रॉल सिंड्रोम होगा, वैसा ही स्मोकिंग अगर अचानक से बंद कर देंगे तो विड्रॉल प्रॉब्लम होगा, धीरे
धीरे धीरे बंद करना होगा। लेकिन आप लोग अगर डेक कोई लेते भी है ऐसे प्लीज घर के बाकी फैमिली मेंबर्स के सामने मत लीजिए, क्योंकि आप अपना तो अफेक्टेड हो ही रहा है आपका गैस। उसके साथ आप मतलब घर में जो प्रेगनेंट वुमेन रह सकते हैं, सबके घर में बच्चे हैं, एजेड पर्सन है, उन लोगों का भी एक ही सेम आप लोग आपका जो इफेक्ट हो रहा है हेल्थ का उनका भी सेम ही होगा, ठीक है। ये क्योंकि स्मोकर जो है एक एक्टिव स्मोकर होता है जो हम लोग स्मोकिंग करते हैं, और जो स्मोकिंग नहीं करते हैं वो लोग है पैसिव स्मोकर। सो पैसिव स्मोकिंग का शिकार हम लोग को किसी को नहीं होना है, मतलब होना चाहिए, हम लोग को बोलना होगा कि आप भैया यहाँ पर स्मोकिंग मत कीजिए। हो सकता है आपको एक दिन बोलेंगे, लेकिन अभी जमाना जो है सबको पता है, लेकिन फिर भी जो लोग लेते हैं जानबूझ के लेते हैं। आप अगर बोलेंगे तो आपको घुटे नहीं बोलेगा कि आप मुझे क्यों बोल रहे हैं। हम लोग बोलते हैं तो पहले बोलते थे अपना पोषण खाची कि बोले तई बोलते আপনার পয়সা খাচ্ছি, কিন্তু এখন সেটা বলে না। এখন বলে যে ঠিক আছে আমরা আপনি খান আপনার পয়সা, আমরা খাচ্ছি না, কিন্তু দূরে গিয়ে খান, আপনার ক্ষতিটা আমার করবে না। এখন বলে না, কারণ এখন লোকে জেনে গেছে যে আমি এটা ভুল করছি, এভাবে পাবলিক প্লেসে আমি খেতে পারি না, ঠিক আছে। তার জন্য কিছু আইন আছে, লটা বলবো যেটাতে অলরেডি পাবলিক প্লেসে স্মোকিং করা যায় না। তো সেই একই ব্যাপার এখানে যে বলছে যে প্যাসিভ স্মোকিং, প্যাসিভ স্মোকিং করবেন না, প্যাসিভ স্মোকিং করলে নিজের সাথে সাথে বাকি বাড়ির লোকদেরকে जो लोग स्पेशली वुमेन के लिए जो लोग झटका लेते हैं बहुत अच्छे से उन लोग का हियरटा ज्यादा होता है, लेकिन समझ में नहीं आता है क्यों हो रहा है। मुझे लगता है कि ठीक है अभी हियरटा हो रहा होगा लेकिन बाद में ठीक हो जाएगा, लेकिन एक्चुअली नहीं है। या जो लोग झटका लेते हैं या टोबैको कंज्यूम करते हैं उन लोग का ये प्रॉब्लम होने का चांसेस ज्यादा है। या लॉस फिर कैटरेक्ट का प्रॉब्लम, आपका प्रॉब्लम होता है कैटरेक्ट का प्रॉब्लम, मतलब ऑपरेशन करना पड़ता है कैटरेक्ट थोड़े से, टूथ के लंग कैंसर, हार्ट डिजीज मैंने ऑलरेडी बोला है। मेल एंड वुमेन, मेल एंड वुमेन दोनों के लिए रिप्रोडक्शन सिस्टम डिफॉल्ट हो जाता है, ठीक नहीं रहता है, स्पर्म जनरेशन कम होता है, फिर लास्ट में पेनफुल डेथ। ये सब डिजीज होगा तो पेनफुल डेथ तो मैंडेटरी है ना, हो गए। नेक्स्ट, एवरी बीड़ी इज मोर डेंजरस देन सिगरेट। क्यों बोल रहे हैं सिगरेट बीड़ी से क्यों डेंजरस है? क्योंकि बीड़ी में निकोटिन ज्यादा रहता है, और ये सर्वे में देखा गया है जो लोग सिगरेट लेते हैं उससे ज्यादा बीड़ी लेते हैं ज्यादा, मतलब कोई मानिए कि अगर दिन में 10 सिगरेट लेते हैं तो बीड़ी जो कंज्यूम करते हैं, बीड़ी कंज्यूम करने का मतलब सर्वे में दिखा गया है कि बीड़ी दिन में वो 20 मिनट लेते हैं, वाइस मतलब डबल हो जाता है। इसीलिए ज्यादा कंज्यूम करेंगे तो निकोटिन भी हम लोग के शरीर में ज्यादा जाएगा, और इसीलिए इसका डेथ रेट भी ज्यादा है, बीड़ी का डेथ रेट 20% ज्यादा है फ्रॉम सिगरेट से। नेक्स्ट, इतनी बात कर चुके हैं। 40 एजर्स, मतलब अभी आप लोग टीनेजर्स हैं सब कोई यहाँ पे स्टूडेंट्स जो है, अब किसी एज से अगर स्मोकिंग करेंगे तो क्या होगा? आप लोग कोई भी मतलब खेल खुद के साथ आप लोग अटैच है, खेलते हैं, मैंने देखा कि क्रिकेट पिच है आप लोग जरूर खेलते होंगे, वहाँ पे फुटबॉल खेलते हैं, या कोई भी काम करने का जो क्षमता जो है वो कम हो जाएगा, धीरे धीरे सांस खो जाएगा, ज्यादा देर भाग नहीं पाएंगे, दौड़ नहीं पाएंगे, स्मोकिंग करने से ये ज्यादा होगा अगर इस एज से स्मोकिंग करना स्टार्ट करेंगे तो। नेक्स्ट, स्किन का प्रॉब्लम, स्किन में टैन आ जाएगा, स्किन रैशेस होता है, ये हम लोग डेली लाइफ में ये सब चीजें बहुत ही कॉमन है, लेकिन हम लोग समझ नहीं आता है क्यों हो रहा है ये सब प्रॉब्लम। यही प्रॉब्लम होता होगा जो जो लोग स्मोकिंग करते हैं या फिर जो लोग टोबैको यूज करते हैं उन लोगों का ये प्रॉब्लम ज्यादा होता है। नेक्स्ट, वही पिक्चर दिया हुआ है, कुछ पिक्चर क्यों दिया हुआ है, पिक्चर से माध्यम से आप लोगों को समझाने के लिए दिया है। उसमें हम लोग का डिस्ट्रिक्ट का भी एक पिक्चर है, मतलब जो आगे छोटे दिन इसमें हम लोग का डिस्ट्रिक्ट का भी एक पिक्चर है, मतलब एक जन आए थे एटीट्यूड डॉग का, उनका भी यहाँ पे दिया हुआ है, उनका लास्ट स्टेज एक कैंसलेशन, वो अभी डेथ भी हो गया है उनका। तो ये नहीं है कि सिर्फ ये सब पिक्चर बाहर से दिया हुआ है, मतलब हम लोग गूगल से लेके दिए हैं ऐसा नहीं है, ये हम लोग का सबके घर में हो सकता है। ताकि हम लोग के घर में ना हो पहले से प्रिकॉशन लेना है, पहले से हम लोग को अवॉइड होना है,
तो ताकि ये जो कंडीशन जो हम लोग इसको फेस नहीं करना पड़े। हम लोग तो सबको मतलब मैं जब ये काम करने के लिए निकल आई थी मुझे लगता था कि कंपनी अगर बंद कर देंगे तो कैसे मिलेगा, हम लोग को तो नहीं लगा कंपनी तो बंद कर सकता है। कंपनी बंद करने का बहुत सारा प्रोसेस है, कंपनी अचानक से बंद नहीं होगा क्योंकि जस्ट यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है, मैं फिर बाद में इस पार्ट में आती हूँ। एग्जाम्पल दिया है 1945 में न्यूक्लियर बॉम्ब अटैक में अप्रॉक्स 2 लाख लोगों का डेथ हुआ है। 2001 में टेररिस्ट अटैक में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में 3 लाख लोगों का डेथ हुआ था। 2007 में ओनली फॉर HIV वायरस अप्रॉक्स 2 लाख लोगों का डेथ हुआ है। लेकिन 2011 में ओनली फॉर स्टेटिंग सिगरेट से 60 लाख लोगों का डेथ हुआ है। लेकिन हम लोग कोई भी अगर बड़ा कोई इवेंट मतलब एक्सीडेंट होता है, कोई भी बहुत सारे लोग एक साथ डेथ होता है, माने कि एक्सीडेंट आज 2 घंटे पहले हुआ तो हम लोग 2 घंटे या 1 घंटा में हम लोगों को टीवी में मतलब देख सकते हैं, लाइव टेलीकास्ट देखते हैं, फिर नेक्स्ट डे पेपर में तो आता ही है। लेकिन टोबाको से कितना लोगों का डेथ हुआ है कोई भी न्यूज़ चैनल कोई भी पेपर किसी भी नहीं देखते हैं। क्यों नहीं देखते हैं? क्योंकि टोबाको से हम लोग को इंडिया गवर्नमेंट का बहुत सारा टैक्स आता है। तो वहाँ गवर्नमेंट क्या बोल रहे हैं, टैक्स भी देंगे, अभी गवर्नमेंट का रूल ही ऐसा है कुछ कर नहीं पाएंगे, टैक्स भी उन लोगों को चाहिए, अभी फिर बोल रहे यहाँ से फाइन भी चाहिए, टोबाको लोगों के लिए उससे फाइन भी कीजिए, दोनों स्टार्ट एक साथ साइमल्टेनियसली करने के लिए बोल रहे हैं। मतलब टैक्स भी देंगे, फिर टोबाको जो लोग यूज करेंगे उनसे फाइन भी देंगे, और जो टोबाको कंपनी जो है उसमें बहुत सारे लोग अटैच रहते हैं। हम लोग भी यहाँ पे वेस्ट बंगाल के बारे में बोल रही हूँ, मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट में, मुर्शिदाबाद हम लोग का वेस्ट बंगाल का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है जिसमें हम लोग यहाँ पे 6 ब्लॉक्स है, मुर्शिदाबाद में 24 ब्लॉक्स है। तो मुर्शिदाबाद में बहुत सारे लोग हैं जो स्पेशली वुमेन एंड चाइल्ड, वो लोग ये बीडी का बहुत सारा फैक्ट्रीज है जिसमें बीडी का बीडी का मतलब जो फैक्ट्री जो है उसमें काम करते हैं। तो वो लोग अगर ऐसे बंद कर देंगे कंपनी, मैं सिर्फ मुर्शिदाबाद के लिए क्यों बोल रही हूँ कि मैं छोटे से स्टार्ट करती हूँ, बड़ा अभी IT सेक्टर नहीं है, मैं नहीं बोल रही हूँ। अगर छोटे से मतलब ये लोग अगर बंद कर देंगे तो ये लोग तो जॉबलेस हो जाएंगे। तो IT सेक्टर बहुत बड़ा कंपनी है, तो अचानक से ऐसे कंपनी फैक्ट्रीज को बंद नहीं कर सकते हैं, बहुत सारा सर्टेन प्रोसेस है। इसीलिए गवर्नमेंट ने क्या मतलब पॉलिसी क्या लिया है, अवेयरनेस करो, अवेयरनेस के माध्यम से इसको बंद करना है। अभी हम लोग पहले सब कोई सैमसंग या नोकिया का छोटा फोन यूज़ करते थे, कीपैड वाला फोन, अभी हम लोग सब स्मार्टफोन यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? अभी नोकिया का भी स्मार्टफोन लॉन्च हो गया है, क्योंकि नोकिया कंपनी पहले तो नोकिया कंपनी सबसे लास्ट में स्मार्टफोन लॉन्च किया है, क्योंकि देखते मार्केट का डिमांड है स्मार्टफोन का, एंड्रॉयड फोन ही सबको चाहिए, कीपैड फोन सबको नहीं चाहिए, क्योंकि कंपनी ने अभी स्मार्टफोन लॉन्च किए हैं। इसीलिए वैसा ही क्या है, अभी अवेयरनेस के माध्यम से अगर डिमांड नहीं रहेगा तो डिमांड नहीं रहने से तो हम लोग नहीं खरीदेंगे, तो कंपनी को भी अपना बिजनेस शिफ्ट करना पड़ेगा। आप लोगों ने नोटिस किया होगा ITC का नाम है इंडियन टोबैको कंपनी, पहले वो लोग सिगरेट बेचते थे, अभी वो लोग चिप्स कुरकुरे बेचते हैं, मैगी नूडल्स बेचते हैं, बहुत सारे ऐसे दूसरा कुछ बेचते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो वही कंपनी अपना बिजनेस शिफ्ट कर रहे, क्योंकि टोबैको का डिमांड जो है पहले से अवेयरनेस बहुत दिनों से तो चलता है ना, ये तो अभी नहीं कि आज से स्टार्ट हुआ है, बहुत सालों से चल रहा है। क्योंकि कंपनी भी अपना बिजनेस उसमें शिफ्ट कर दिया है, क्योंकि कंपनी को भी मतलब पता है कि ये एक ना एक दिन बंद होगा, टाइम लगेगा, इसे कंटिन्यूस प्रोसेस में टाइम लगेगा, टाइम टेकिंग प्रोसेस, लेकिन ये बंद होगा। तो वही जस्ट एग्जाम्पल के लिए दिया हुआ है, अचानक से कंपनी बंद नहीं कर सकते, मोटो यही है। अवेयरनेस के माध्यम से हम लोग को समझना है कि मुझे अगर नहीं देना है मैं टोबैको यूज़ नहीं करूँगी, और घर में जो हम लोग भी बोलूँगी कि जब आप लोग बहुत दिनों से अगर टोबैको यूज़ करते हैं तो धीरे धीरे छोड़िए, छोड़ सकते हैं, यू कैन मतलब छोड़ सकते हैं, कैसे छोड़ना है हम लोग का साइकोलॉजिस्ट आए हैं। कुछ डेथ रेट क्या हुआ है, ये इंडिया का डेथ रेट है, सिर्फ ओनली फॉर टेकिंग सिगरेट 3.5 लाख डेथ होता है एवरी ईयर। बीड़ी का डेथ रेट मैंने ऑलरेडी पहले ही बोला है कि बीड़ी का डेथ रेट ज़्यादा है सिगरेट से, अप्रॉक्स 5.8 लाख लोग पर ईयर डेथ होता है बीड़ी फॉर टेकिंग बीड़ी, एंड फॉर कंज्यूमिंग ओरल टोबैको मीन्स गुटखा कंज्यूमिंग टोबैको 3.8 लाख लोगों का डेथ होता है एवरी ईयर।
नेक्स्ट ऑर्डर। ये जो पिक्चर जो है बहुत छोटा बच्चा है, हम लोग सोच रहे थे इतना छोटा क्यों बोल रहे हैं। ये तो मेट्रो सिटीज में हम लोग हरदम देखते ही है। आप लोग हमें नोटिस करने के लिए घर में मानिए कि कोई पापा सिगरेट लेते हैं या फिर ग्रैंडफादर सिगरेट या पीती लेते हैं, छोटा बच्चा महंगे क्या करते हैं वो सिगरेट का जो योलो जो पोर्शन है, आप लोग बड़े हो गए आप लोगों को पता है वो तो नहीं लेना चाहिए, वो मतलब उसको फेंकना होगा। लेकिन छोटा बच्चा जो है हमको पता नहीं होता है, वो देख के फूक फूक करता है, हम लोग को देख के बहुत मजा आता है, देखो पापा को वो नकल कर रहा है ऐसा हम लोग सोचते हैं। लेकिन अभी इसी एज से उसको समझाना है कि ये तुम्हारे लिए नहीं है, और पापा को भी बोलना है आप उस भाई के सामने या बहन के सामने बच्चे के सामने सिगरेट मत लीजिए, क्योंकि वो वही से बैटअप करेंगे तो ये बंद करना होगा। ये तो मतलब इसी एज से बहुत सारे बच्चा है जो लोग लेते हैं, बीड़ी लेते हैं, कंज्यूम करते हैं, हम इसी एज से स्टार्ट मतलब करेंगे तो बाद में जाके क्या होगा समझ समझ ही सकते हैं। तो यूथ प्रोटेक्ट यूथ, और हम लोग अगर आप लोग के एज में यूथ है, आप लोग फ्यूचर जनरेशन है, आप लोग हम सोसाइटी का, हम लोग को सबको सोसाइटी की तरह कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है, आप लोग का भी है मेरा भी है, तो हम लोग इसी एज से अगर बंद कर सकते हैं तो हम लोग अपना ये जो टोबैको का निगलेंस जो है ये भी बंद कर सकते हैं। टोबैको मैंने सिगरेट बताया कि सिगरेट नहीं लेना चाहिए, सबको पता है क्यों बोल रहे हैं। सिगरेट में हम लोग को पता है बहुत सारा केमिकल्स रहता है, लेकिन जो केमिकल्स कुछ कुछ केमिकल्स है जो अपना हम अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं, कुछ हार्मफुल केमिकल्स है, उसी का मैं बोलूँ कि अप्रॉक्स 12,000 केमिकल्स रहता है सिगरेट में, सिगरेट बनाने के लिए उसमें यूज करना पड़ता है, जिसमें 69 कार्सिनोजेनिक है। कार्सिनोजेनिक मतलब जो कैंसर हो सकता है उसका हम लोग कार्सिनोजेनिक बोलते हैं। कार्सिनोजेनिक प्रोडक्ट जो है उसमें है कुछ जो नेक्स्ट का उसमें क्या है कॉमन जो हम लोग अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं, हम लोग सबके घर में हार्टबीट यूज होता है, हार्टबीट में रहता है अमोनिया जो हम लोग फ्लोर क्लीनिंग बेसिन क्लीनिंग के लिए डॉग क्लीनिंग के लिए भी यूज करते हैं, वही हार्टबीट यूज होता है मतलब सॉरी अमोनिया यूज होता है इसमें सिगरेट सिगरेट बनाने के लिए अमोनिया यूज करते हैं। आर्सेनिक सबको पता है पॉइजन है, आर्सेनिक यूज होता है, फिर फैक्ट्रीज या फिर गाड़ी से जो धुआं निकलता है कार्बन मोनोऑक्साइड एंड हाइड्रोजन साइनाइड वही दूसरे फॉर्म में वही गैस दूसरे फॉर्म में सिगरेट में यूज होता है। नेफ्थलीन हम लोग सब उसको इंसेक्टिसाइड यूज करते हैं, पेस्टिसाइड है तो वो नेफ्थलीन इसमें यूज होता है। निकोटीन मैंने ऑलरेडी पहले ही बताया। टार ये बहुत कॉमन टार है, अभी हम लोग टीवी में देखेंगे कोई भी टोबैको का मतलब ऐड होता है उसमें भी टार बोल के ऐसा दिखाता है एकदम, जो लैटिस जो निकलता है उसको टार है, फिर और भी कुछ रेडियोएक्टिव कंपोनेंट्स है जो टोबैको में यूज करते हैं मतलब सिगरेट में यूज करते हैं। तो मानिए एक सिगरेट हम लोग मैं कंज्यूम करती तो इतना सारा कार्सिनोजेंस जो है मेरे शरीर में जाएगा, उनमें तो मतलब इफेक्ट तो होगा ही शरीर का, ये तो चाहे इतना सारा केमिकल्स अंदर अंदर जाएगा तो ये तक तो मतलब अंडर में लेकर हो गए। नेक्स्ट ये पैसिव स्मोकिंग ऑलरेडी मैंने बता दिया है, बस स्टैंड में हम लोग देखते हैं, बाजार में देखते हैं, सब जगह पे देखते हैं पैसिव स्मोकिंग का शिकार जैसे अप्रॉक्स 94 लाख स्मोकर है, इसीलिए स्मोकिंग में सेकेंड पोजिशन में है वेस्ट बंगाल, इसीलिए वेस्ट बंगाल में भी ये प्रोग्राम लॉन्च हुआ है। यहाँ वेस्ट बंगाल का जो स्टूडेंट्स जो है उन लोगों को भी ये मतलब अवॉइड करने के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। मैंने पहले ही बताया कि इस प्रोग्राम का दो ही ऑब्जेक्टिव है, एक है अवेयरनेस करना, अवेयरनेस का पोर्शन मैंने बता दिया है क्या क्या डिजीज होता है हम लोगों को पता है सर मैंने बता दिया है, अभी जो है उसका जो मतलब लॉ जो है टोबैको कंट्रोल लॉ जो लॉ है उसका नाम है नेक्स्ट टोबैको कंट्रोल लॉ, उसका नाम है सिगरेट एंड अदर टोबैको प्रोडक्ट एक्ट, शॉर्ट में हम लोग कोटपा बोलते हैं, जो 2003 में ये लॉ लॉन्च हुआ है एक्टिव हुआ है लॉन्च ये लॉ। तो ये लॉ का जो मेन जो लॉ हम लोग आपको क्यों बोल रहे हैं, आप तो जाके फाइन नहीं करेंगे लेकिन हम लोग को जनरल पब्लिक को क्यों मतलब जो जो लॉ हम लोग को जानना चाहिए जो उसका जो मतलब कुछ थाड़ा जो है हम लोग आप लोगों के लिए इफेक्टिव है क्या है। नेक्स्ट फर्स्ट सेक्शन 4 में है स्मोकिंग इन पब्लिक प्लेस, मैंने पहले बताया कि पब्लिक प्लेस में स्मोकिंग नहीं कर सकते, पब्लिक प्लेस में स्मोकिंग करने से आप लोग 200 से 500 तक फाइन देना होगा, माने आप लोग बाजार करने के लिए जाए और
एक फ्रेंड के साथ मुलाकात हुआ, आप लोग थोड़ा देर बात की और सुनने भी है, तो स्मोकिंग करने के वहाँ पर जाएंगे तो अगर उसी टाइम में इन्फोर्समेंट या फाइन रेड होता है तो 200 से 500 तक आपको फाइन देना होगा। ये घर में जाकर बताना है, जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनको भी बताना है खाने की खाने के लिए वो लोग स्मोकिंग करेंगे तो उन लोगों को बताना होगा अगर ज़्यादा आप यहाँ पर स्मोकिंग करेंगे तो आपको फाइन देना होगा। नेक्स्ट चलो, कुछ पिक्चर्स हैं जैसे पॉल्यूशन होता है, पॉल्यूशन का सेक्शन 4 का पिक्चर दिया हुआ है। ये जो है आप लोगों के लिए है सेक्शन 6 से, बिलो 18 ईयर्स ही है ना आप लोग सब, बिलो 18 है आप लोग, 18 के अबव है ठीक है, तो कॉलेज में है तो 18 के अबव है। ये जो है बिलो 18 ईयर्स के लिए है, मतलब बिलो 18 ईयर्स कोई भी चाहे सिगरेट बेचना एंड लेना, मतलब सेल एंड परचेज करना दोनों ही है अगेंस्ट लॉ, जिसमें 200 से 500 तक फाइन देना होगा। आप लोग जो जाएंगे किसी का पता है कि दुकान है एक ये जो पिक्चर है किसी का दुकान है, उस दुकान में होता है कि कभी कभी मतलब पापा नहीं है थोड़े बच्चे को बैठा के हम लोग देखते हैं, हम लोग का डिस्ट्रिक्ट का ही पिक्चर है अलग अलग गाँव में, ऐसा है कि ये पिक्चर से हम लोग मतलब क्यों लिए है क्योंकि कभी कभी होता है कि ये बच्चे को बैठा के दिया है वो लोग अपने सेल कर रहे हैं, ऐसा होने से उनको भी फाइन देना होगा, मतलब सेलर जो देते हैं बायर दोनों को ही फाइन देना होगा 200 से 500 तक, सेम ही है कोर्ट पर अमेंडमेंट होने से ये 500 होगा। नेक्स्ट, ये आप लोगों के कॉलेज के लिए इफेक्टिव है, स्कूल या कॉलेज कोई भी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को विद इन 100 ईयर्स, उसको हम लोग 100 ईयर्स कैसे मेजर करेंगे, 100 मीटर भी मतलब मान सकते हैं, उसमें ये टोबैको प्रोडक्ट सेल करना इलीगल है, मतलब कोर्ट पर एक्ट के अगेंस्ट है, इसीलिए हम लोग फाइन करते हैं कॉलेज के सामने जो दुकान है उस दुकान से फाइन कर सकते हैं, उस दुकान से फाइन करने से मुझे सेक्शन 6B में फाइन करना होगा कोटपा में। ये फाइन मतलब क्यों दिया हुआ है ना, क्योंकि आप लोग अगर चाहेंगे कुछ दूसरा सामान खरीदने के लिए जाएंगे कॉलेज या स्कूल का जो स्टूडेंट्स है वहाँ पर टोबैको प्रोडक्ट निकला है उन लोगों के आई कॉन्टैक्ट के सामने ये टोबैको प्रोडक्ट आके ना सको, इसीलिए इसका ये जो है सेक्शन 6B है, यही सेक्शन है उसके ठीक है। तो मेनली यही चीज सेक्शन है जो हम लोग जनरल पीपल को जानना है, सेक्शन 4 एक पब्लिक प्लेस में स्मोकिंग नहीं करना है, सेक्शन 6A जो बिलो 18 ईयर्स जो है उन लोगों के लिए है, और सेक्शन 6B मतलब स्कूल के सामने जो दुकान है उनको बोलना है। मैं प्रोफेसर लोगों को जो यहाँ पे प्रेजेंट है उन लोगों को बोलूँगी आप लोग थोड़ा अगर मॉनिटर कर सकते हैं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मतलब एक बार दो बार बोली बोलने से उन लोगों को समझ में आता है कॉलेज से भी ये मॉनिटर ओपन हो रहा है, सिर्फ हेल्थ डिपार्टमेंट या पुलिस डिपार्टमेंट आके ही नहीं करते, एक बार दो बार बोलने से उन लोगों को थोड़ा डर रहेगा कि हाँ सर आके बोले मैडम आके बोले तो ये मुझे नहीं करना है, हो सकता है वो बेचेंगे फिर भी अंदर से बेचेंगे, ऐसे ओपन ही नहीं बेचेंगे ठीक है। तो ये मेन सेक्शंस जो है अवेयरनेस का पोर्शन किया और हम लोगों का मतलब टोबैको कंट्रोल लॉ भी किया, अगर अभी अभी कोई छोड़ना चाहता है या काउंसलिंग का जरूरत है मेडिसिन का जरूरत है तो उसके लिए हम लोगों के डिस्ट्रिक्ट में भी कुछ सर्विस है हम लोग देते हैं, उसके बारे में साइकोलॉजिस्ट आएगा वो बता देंगे। थैंक यू। अभी कुछ क्वेश्चन है, किसी को कुछ जानना है बोलना है, अभी आप लोगों ने बोला
What happens if you keep smoking? This is only for smoking. Like after 2 hours, good oxygen, the oxygen, your body, the oxygen is what we get in our body. It improves because the vessels get like thoda problem ho jata hai vessels. Okay, from 12 to 24 hours, the CO levels. CO means the carbon monoxide. Carbon monoxide level in your body drops to normal. We have a carbon monoxide machine, CO monitor, we call. There we can find out how much of carbon monoxide is within you. It is a process to know those who are having only on smoking, not for chewing tobacco. It is only for smoking. So, wo jo level hota hai, there is a bar. So, conscious ka hota hai, like 3 to 4 is normal. Normally, we are non-smokers. Those non-smokers have 3 to 3. Uske baad hota hai, there is a borderline, and then thereafter, it's a danger position. So, ye CO level jo hai, it drops to normal. Within a week, the heart increases blood, reaches with oxygen. Okay, and for 2 months, there is a cough. That cough starts. As she said, it is a, we call it as tobacco cough. Usme we don't have like hum log ka mucus aisa kuch nahi hota hai normally, but wo cough aane se mucus aa jata hai because coughs are within chest only, within lungs only. Aise kuch sabhi aisa nahi hota hai, but every time you are coughing, and it is what we call very like very dry cough kind of. Okay, next. After 1 year, lungs will be healthier and breathing will be easier. वो lungs का एक picture दिखा था, one is a dark lungs and another is a pinkish lungs. So after 1 year, it starts getting into pinkish. वो blackish से थोड़ा pinkish हो जाता है. If you are really stopping it, within 2 to 5 years, risk of heart disease will will drop. After 10 years, risk of dying from lung cancer and heart diseases will be half for the smokers, and after 15 years, everything will be back to the normal. Okay, so if you are quitting smoking, and one more thing, like those who have already started, maybe your friends or maybe you, so once having a cigarette is not an issue. We can try once. That is not an issue because we everything like what if we are eating. Try it, and उसके बाद you can say I would like sweets, I would like sours, or maybe I would like momos, I would like chocolates. ऐसा हम लोगों का सभी का एक preferences होता है. So unless until we eat it, we cannot make our own preferences. So if you are going to have once as a maybe a cigarette or a bidi or a car, once having it, nothing an issue. But you are not supposed to get into it. Okay. कभी कभी ऐसे we call it occasionally. Maybe once in a year or maybe twice in a year. Maybe on during pujas only we all friends meet together. Then in that time I will smoke. For entire year I will smoke. Again puja time like friends are coming, so all are having fun. So that can I smoke. That we call occasional. So there is no issue in it. क्योंकि वो एक तीन चार दिन का पूजा होता है, वो आप लोगों का मेकअप में पूजा पूजा होता है for 3-4 days. So ठीक है, for 3-4 days I'm just having. Might have some problem in your health, definitely. It is not like the same problem is happening to us also, like we are passive smokers. Because bahut sare log hote hain, log colleagues mein hain, friends mein hain, who are smoking. So we are already passive smoker. So un log ka already kuch to problem hai. So anyway, they are called occasional smokers. There are certain but those who are having it regularly, then it becomes a habit. So habitual is the bad thing. Okay, you are not supposed to make it as a habit. Every day we brush, right? We all brush every day in the morning or maybe in the night. So it is a habit. It is a good habit. But every day having smoking is also a habit, but it is not a good habit. So doing the same thing every day becomes a habit. Like people earlier, some of us get up early in the morning, maybe at 5 or 6, and few are like, they are get up at 9, 10. So we call it like, mera to aise hi habit ho gaya, ghar mein sabhi log aise hain, we take our dinner at
shopping everything, then I start watching some movie in my mobile. So I normally go back in my bed around 2:30, so definitely I get up at 9:30. They say it is a habit for the family. Whatever we are doing regularly on every day, we call it habit. So in same way, like having cigarette every day, 2-3, even if you are having only one cigarette every day, that is also habit. Okay, so don't make it a habit. Those who are, I mean, the teachers might know the students who are having. So we can tell them we run DCC in Alipurduar District Hospital on every Tuesday and Friday. Okay, and also we run DCC in Palakkad Block, Palakkad SSH, in Thursday, every second Thursday of every month. So we talk to the patient separately with all the confidentialities we maintain, the confidentialities they want to keep with us. So ye hum log ka kaam hai, aur hum log ne already we have, jaise bola na ki 100 years ke andar we are not supposed to sell any kind of tobacco products. We already raid this, there are some shops just beside, just opposite to your main gate. So we already raid here, maybe almost 1 year back. Almost 1 year back, she found this. Told them we already find them. We can find up to 200 rupees, so we find them. But as a reality, we have to find them 200. It is up to 200. So we can find also 20 rupees to them. Okay, but we have to, once we are into raid, we have to find them. This is our, we have, this is our rules. तो हम लोगों ने उनको से बात भी किया, तो आप लोग जाके उनको से बोल सकते हैं कि we had this administrator in the college, so we are not supposed to take, keep any kind of tobacco products. Normally they say कि no, we don't sell during college time. In the evening time we sell, but law says कि they are not supposed to keep. By law they are not supposed to keep. तो हम लोग तो रोज नहीं जा सकते, because we are 3 persons. We have to talk to the we need to take police personnel also and the personnel from our BMH office or maybe from video office. So every time some co-legal is not possible. Normally we try to do our enforcement in every month, but every month pe to sab jagah ek saath nahi hota hai. To isliye hum log bolte to all the schools and educational institutions to talk to their nearby shops, not to keep. So when we will come for the enforcement, we won't find anything. So that is the awareness, the teachers are supposed to do for your students and for your college also. You can you can do this as a part of your NSS program also. Okay, because NSS is National Social Services Program. So you can take some of your students and talk to them. You can take pictures also, like we are doing awareness on tobacco to the local shops. But it is only to the shops up to 100 units or maybe 100 meters. उससे बाहर में जो सब shops होता है, they can keep tobacco. Okay. Thank you. Do you have any questions? So we will try to. लेकिन यहाँ पे हम लोग जो बोले यहीं पे अंदर रह जाएगा, जब हम लोग दुकान में बोले ना दर्शन ये देगा मैं जो हकीकत है. मैं यहाँ पिछले 25 साल से इसीलिए बोल रही हूँ. तो इसका एक जैसे होने से क्या होगा, खाने से नहीं खाने से क्या होगा, ये दोनों पार्ट दिखाए हम ना. तो इसका एक जस्ट ऐसा नहीं हो सकता हम लोग जैसे मैम है लिपलेट किया जाए, लिपलेट करके मतलब खाने से क्या क्या होता है, नहीं खाने से क्या क्या होता है. एनएसएस आर फंड्स इन एनएसएस देखे ना उसको, हाँ फंड तो होता है एनएसएस में, फंड होता है कि बहुत सारा करना पड़ता है, हम कोशिश करेंगे. हाँ अभी एनएसएस आर फंड के कैन डू, हम लोग का लिपलेट नहीं होता है, पहले होता था अभी नहीं है. वी हैड सम पोस्टर्स आल्सो, तो पोस्टर्स हम लोग बाकी ब्लॉक में भी गिरे हैं ना, पोस्टर्स छिलो ना किसी नो स्मोकिंग पर भी है. अगर बोले जाए तो बोले कि कंपनी कौन रहे जो बोले थे, किसी कॉर्पोरेशन में मैंने कहा कि
लाइक आपका तो ये दुकान तो आपको पहचानते हैं कि ये तो इसका मैडम है. हम लोग जाते हुए सेवरल टाइम्स हुई है ऑलमोस्ट मॉक्ड बाय द पीपल. आप लोग क्यों आए हैं, पैसा देने के लिए आए हैं, गवर्नमेंट पैसा दे रहा है, आप लोग भी पैसा देते हैं क्या क्या लोगों हैड टू कॉल वीडियो हैड टू कॉल पुलिस हायर ऑफिशियल्स. तो बहुत सारा झगड़ा होता है बट दिस इज आर ड्यूटी, इट इज अ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर आस. तो बड़ा सा करना चाहिए उसके लिए. जैसे एक स्टूडेंट तुम लोग एक स्टूडेंट 10 दोस्त को बुलाओ तो जितना भी है इंटू 10 करो कितना होगा. मतलब अगर अवेयरनेस करके पूरा छाड़ मतलब इसको मन से करना है मेरा मतलब ये है. तो स्टूडेंट लोग को भी लाना पड़ेगा, पूरा अवेयरनेस करना पड़ेगा. जितने दिन से क्या होगा किसी का बच्चे का पापा खाते हैं रुपया, किसी का माँ लेती है तो घर में जाके देखो कॉलेज में क्या बोले मैम माँ देखो पापा देखो खाने से क्या होता है नहीं खाने से क्या होता है. उन लोग भी जाके देखा सकते हैं जैसे यहाँ बोले सुने हम लोग ओके घर में जाके बोले अरे तेरा पास का बात छोड़ दे. अगर हम लोग कॉलेज के बाहर में लिपरेट लेके बैठ गया पूरा कैंपिंग करके जो आपका बैनर देना पड़ेगा लेके दे दिया लिपरेट जगाना तो है जागरण करना है. हम लोग कंपनी बंद कर नहीं सकते लेकिन आदमी को जगा तो सकते हैं. तो लिपलेट वो एक जरिया होता है मुझे लगा বলছি আপনারা সবচেয়ে কথা সেটা হচ্ছে আশা সেন্সিটিভ করাই হয় আপনাদের ইনিশিয়েটিভে অন্য কোথাও না হলেও আমাদের কলেজের অ্যারাউন্ড 100 ইয়ার্স এই জায়গাটা একটু করতে হবে. শুধু একা নয় হয়তো ছাত্রছাত্রীদের নিয়ে একসঙ্গে সবাই একটু বেরিয়ে একটা ড্রাইভ আসবে. এটা আমরা অনেক সময় কী করি ওই কী করি তো কোনোটা ভোকেশনালি ডেলি করি তারপরে সময়টা মাত্র শেষ করে দিয়ে তারপরে তারা আবার শুরু করে সে জানে না কেন হ্যাঁ হ্যাঁ ফ্যান্টিয়ে আমার কিছু দোকান আছে যেগুলোতে আমরা পরপর দুদিন ধরে করে চলেছে কিন্তু অরিজিনাল অ্যাপটা যদি করতে যাই যেটা নিয়ম আছে প্রথম দিন আগে যদি 200 টাকা করে পাই তারপরে সেটাকে করতে হবে 500 টাকা এবার থার্ড টাইম সেই দোকানে যদি পাই তাকে 5000 টাকা এবং তাকে চালান কেটে দিতে হবে কোর্ট এগেনস্টে তাকে তুলে দিবে সেটা তো করা হয় না. এবার সবই তো কি করতে হবে সব সমাজকে সচেতন করাই হলো মেইন কাজ. তাকে চাপ দিয়ে তার দোকানটা বন্ধ করে দিলাম তার রুটিন কিছু বন্ধ করে দিলাম তাহলে তো হবে না. সমাজকে ঠিকই থাকতে হবে লাভই হবে সব জায়গাতে কি ঘুরেই আসবে. সেটাই বলছি আপনারা যদি এই দুই ইনিশিয়েটিভ নেন অন্তত যে কোনো একদিন যে কোনো অকেশনালি ছাত্রছাত্রীদের নিয়ে একটু র্যালি করে আপনাদের ইয়ার মানে 100 ইয়ার্সের মধ্যে যে সমস্ত দোকান আছে কলেজের সামনে মোটামুটি 3-4 বার পড়েছি আমরা এই পর্যন্ত. হ্যাঁ কিন্তু যদি আপনারা একবার অন্তত ফাইন না করলেও বলেন যে না আপনারা আজ থেকে রাখবেন না তারপরেও রাখবে তার সাথে এই কোনো ব্যাপার নেই অ্যাওয়ারনেস. হ্যাঁ অ্যাওয়ারনেস তো বলুন তাহলে কিছুটা তো এই 100 জনের জায়গায় আমরা 5 জনকে করতে পারলো 5 জনের মাঝখান থেকে যদি 1 জন সেখান থেকে বাদ দেয় সেটাও তো আমাদের প্রাপ্য যেটুকুই পাওয়া. আচ্ছা এইটুকুই বলার আজকে হচ্ছে ছাত্রছাত্রী খুবই কম অ্যাকচুয়ালি প্রোগ্রামটা আরো বেশি ছাত্র দিয়ে করতে পারলে আরো ভালো হতো বেশি আমার বেশি জনকে আমরা সচেতন করতে পারতাম সেটা হলো না. নেক্সট আবার নেক্সট যদি কখনো আবার সুযোগ পাই ঠিক আছে তাহলে ধন্যবাদ সবাইকে. আর বলছি আপনার পর্যন্ত একটা ছোট্ট রিফ্রেশমেন্ট আছে আমরা নিয়ে এসেছি একটু বসুন আমার জন্য দিয়ে দিচ্ছি তাহলে. আমি বলতে চাইছি সবাই আমাদের দিয়ে আইডিয়া করতে আগ্রহ
সকলকে অনেক অনেক ধন্যবাদ এত সুন্দর একটা প্রোগ্রাম করার জন্যে। আমার আজকে বেশ মনে করছে যখন আমার বয়স 5 থেকে 7 বছর, ঠিক এরকমভাবে আমাদের গ্রামে পাবলিসিটি বলে একটা প্রচার যেটাও গভর্নমেন্ট অফ ওয়েস্ট বেঙ্গলে ছিল, আর ঠিক এই রকমই টোব্যাকো করেই হয়েছিল। আমি তখন কি দেশ কি শিক্ষা ওই সমস্ত বিষয়ে হয়তো আমার সেন্সই আসে, কিন্তু টিভির মতো দেখা যাবে একটা পর্দায় কিছু মানুষ চলছে কিছু বলছে, ওটা দেখার লোভেই আমি গিয়েছিলাম। কিন্তু সেখানে গিয়ে এই রকম বিকৃত মুখমণ্ডলের ছবি, ক্যান্সারে আক্রান্ত মানুষের ছবি এবং সেটা টোব্যাকো নেওয়ার জন্যই যে হয়েছিল সেই ছবিগুলো দেখেছিলাম, সত্যিই অবাক লাগে। আজ 35 বছর পর আবার এরকম একটা অনুষ্ঠান করতে হচ্ছে এবং সেটা মহাবিদ্যালয়ের মতো প্রাঙ্গণে, কারণ আমরা এখনো এই বিষাক্ত যে খাবার তার আক্রমণ তার যে কড়া প্লাস্টিক নিজেদের মুক্ত করতে পারিনি। আমাদের অনেক শিক্ষা আছে, ঝুলিতে অনেক বড় বড় ডিগ্রি আছে, কিন্তু যখনই আমরা এই তামাক বা তামাক জাতীয় পণ্য সামগ্রীর একটা ছোঁয়া পেয়ে যাই তখন নিজেকে যেন একটা বীরত্ব প্রদর্শন একটা হিরোইজম ব্যাপার কাজ করে, সিগারেট খেলে বোধহয় একটা হিরোইজম আছে, মানে একটা সাংঘাতিক ব্যাপার, সেটা টিনেজারদের মধ্যে অনেক বেশি হয়, আবার কোথাও কোথাও একটা স্মার্টনেস খুঁজে পাওয়ার জন্যও হয়। আমি বলছি আমার এখন যতটুকু বয়স হয়েছে আমি আজ পর্যন্ত আমার এতটুকু বয়সে আমি কোনোদিনও সিগারেট বা তামাক বা দুর্গা স্পর্শ করিনি, কিন্তু তার মানে এই নয় যে আমার ভিতরে এগুলো যায়নি। প্যাসিভ স্মোকারদের দেখলে ম্যাডাম বলছিলেন ট্রামে বাসে গাড়িতে বিরক্ত হয়, অনেক সময় বমি করে দিতে হয়, আবার আমি অসুস্থ হয়ে যাই। কেন? এই স্মোকারদের কারণে, যারা স্মোকিং করে তাদের কারণে আমি আমার ভিতরেও প্যাসিভলি স্মোকিং হচ্ছে, তারা অ্যাক্টিভ স্মোকার আমি প্যাসিভ স্মোকার, ক্ষতিটা আংশিক হলেও আমার হচ্ছে, এটা যেন না হয়। এই জন্য এত সুন্দর একটা প্রোগ্রাম আয়োজন করার জন্য আমাদের মহাবিদ্যালয়ের এনএসএস দপ্তরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ, ধন্যবাদ আবারও ধন্যবাদ জানাই আমি নিজেকে আগত স্বাস্থ্য বিভাগের সকল সদস্যদের। সকলে ভালো থাকবেন, ছাত্র ছাত্রীদের প্রতি এই আশা রাখছি তোমরা এই বিষাক্ত করার কাজ থেকে নিজেদের জন্য সরিয়ে নাও, এর মধ্যে কোনো বিরত্ব নেই, নিজের পকেটে তোমার যদি অর্থ থাকে তোমার ডিগ্রি থাকে ভালো কর্ম হলে তোমার হিরোইজম এখানেই শ্রেষ্ঠ। শ্রী বিমল এডুকেশন চ্যানেলের পক্ষ থেকে আপামর দর্শক শ্রোতা বন্ধুদের আবার অভিনন্দন জানিয়ে, যদি আপনারা এই রকম শিক্ষামূলক এডুকেশনাল ভিডিও দেখতে চান বা পেতে চান তাহলে চ্যানেলটিকে অবশ্যই সাবস্ক্রাইব করুন, অল বাটনটি টিপে রাখুন, পাশে থাকুন। ভিডিওটি সম্পূর্ণ দেখবার জন্যে সকলকে আবারও আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ।